तो हेलो भाई लोग मामूर जी जाबो आर हो जाई मैं कंटेंट खोजली मतलब कंटेंट नहीं मिलुला अच्छा मतलब मिलला मतलब भल लागु नथिला आज कंटेंट इटा है जे खासी के ना छाड़ से हटा मुझे ना मैं डॉक्टर वाला कंटेंट आज का अच्छा ये सब कथा हैला मतलब धूम खासी होतला तीनटा उस खाली फिर भी नहीं छाड़ला मते क्या बोला तूने ए कोन कर रे वीडियो चल जी कोन कहू मुंडो खराब करे ना स्टॉप करसन वीडियो बनाला वाले ये गुजरात छुआ माने इटा हमर घर देखथिला इटा तो काना कहथिले खासी के ना छाड़सी बेले ये तीनटा उस खाली फिर भी नहीं छाड़ला मते गोटे डॉक्टरखाना गली हीराकुद मेडिकल हेनु लेखैक आनली उस खाइली फिर भी नहीं छाड़ला अच्छा आ गोटे निजर आड़े गोटे दुकान गोटे घिनिक आनली हेन भी नहीं छाड़ला क्या बात कर और आ गोटे मोर डॉक्टर मैडम के कहली हे लेखैक दरा हेटा गोटे घिनली हेटा भी नहीं छाड़ला भाई नाली गोटे काଣା कि गोटे जिनसटा कली सुरस नहीं सुरस हाँ सुरस के पूरा गरम तावा कि गरम कढ़ई के गरम तावा कि गरम कढ़ई हो यदि पकई करी सुरस के पूरा टिके भाजी दब टिके बाकी जस्ट गरम गरम करदेव हेता काढ़ब आर गोटे केमती गोटे एना पूरा ताके गुण करदेव पूरा पूरा पालिश करदेव टाके आर किसी ना करब किसी मिसा मिसा ना करब आउ भाई जदि कि जाइन बोले क्या मिसाब ना मिसाब मुझे नहीं जानी मुझे तो बिना मिसेक मोर छाड़ीगला खासी एटाके पूरा गुण कर सारा पर एटाके खाईदेव या गरम पानी गरम पानी पीदेव ना पीले भी चलो मुझे तो नहीं पी हेन्ता खाईदेसे मुझे पिता कषा टिके लागबा कि नहीं लागबा मुझे जानी ना पार लेकिन मतलब भल लागला मुझे खाइली एटा मुहे रखसी तार गिनली सके मजा लागसी 3 थर 4 थर खाली मोर खासी छाड़ीगला आ से 3टा उस टोटाल काम नहीं गला मुझे खाइली एटा खाई सारा पर जो नहीं छाड़ुचे बोले तुम गठली तुम्हें आउ थे डॉक्टर देख ना ब्लड टेस्ट कर बाकी मोर तो छाड़ीगला खासी है यहाँ हूँ गोटे जानली आज का आर छाड़ला बोली मुझे तुमको बतईदेली है एना छाड़ से सुरस के गरम करी पूरा गुण करदेव तापर खाब खासी छाड़देवा 2-3 थर खावा बोले बड़ा कंटेंट देखाबा नेक्स्ट गोटे न्यू कंटेंट ब्लॉग क्या बोल भाई ठीक कहली कि टाटा बाय बाय गुड नाइट गुड मॉर्निंग।